सो वेलकम बैक टू चैनल गाइस। आगे हम एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आपके लिए जो कि होने वाले हमारे अपाचे ओनर्स के लिए। अगर आप भी अपाचे ओन करते हैं तो आपको प्रॉब्लम ज़रूर आई होगी या फिर इन फ्यूचर आने वाली होगी, क्योंकि जो अपाचे का साइलेंसर है उसमें बहुत दिक्कतें आती है। तो मेरे साइलेंसर में से भी एक वियर्ड साउंड आ रहा था। आप कमेंट करके बताना कि आप में से आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो उसी का मैं फिक्स लेके आया हूँ, उसको कैसे फिक्स करवाना है। बिफोर आफ्टर का दोनों मैं आपको साउंड सुना दूंगा। बहुत सिंपल सा हैक है। आपके 100 रुपये लगेंगे एंड आपका 10,000 रुपये का खर्चा बच जाएगा, क्योंकि सर्विस सेंटर जाओगे तो वो सीधा बोलेंगे कि इसको रिप्लेस करना है। अगर आपकी बाइक वारंटी में है तो देन वेल एंड गुड है, आपका रिप्लेस फ्री में हो जाएगा। अगर वारंटी में नहीं है तो क्या करना है उसके लिए इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे जो है मेरी बाइक खड़ी है, आप देख सकते हैं। मैं आपको साउंड सुनाता हूँ कैसा साउंड आ रहा है। तो बहुत ही इरिटेटिंग साउंड आता है ये। एंड इसका फिक्स सिंपली, ये जो बैंड पाइप है इसके अंदर एक और पाइप है जिसको अभी हम वेल्ड करेंगे। तो आगे का प्रोसेस आप पूरा देखिएगा। प्रोसेस का जो फर्स्ट पार्ट है, सबसे पहले मार्किंग करेंगे कि कहाँ पे जो है हमें होल करने हैं। तो भैया ने मार्क कर दिया है, 3 जगह हम जो है वेल्ड करने वाले हैं। तीनों जगह हमने मार्क कर दिया। देन अभी ड्रिल मशीन से तीनों जगह पे छेद करना है। हमें मेक श्योर ये करना है इसके अंदर वाला जो बैंड पाइप है उसमें जो है होल ना हो, बस ऊपर वाले बैंड पाइप पे ही होल होना चाहिए। देख पा रहे होंगे आप, तो ये हमारा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ होल हो चुका है। अब जो भी हमने होल्स करे हैं इसको हीट करके हम हैमर करेंगे, ताकि दोनों ही पाइप का जो डिस्टेंस है वो कम हो जाए। एंड देन हम यहाँ पे जो है वेल्डिंग स्टार्ट करेंगे। तो हीट करके भी हैमर करेंगे, देन वेल्डिंग स्टार्ट होगी। सो हेयर स्टार्ट्स आर वेल्डिंग पार्ट। तो जो भी हमने चारों होल करे हैं उसमें हमने हैमर कर दिया ताकि दोनों ही पाइप क्लोज आ जाए। एंड इसको अभी हम वेल्ड कर रहे हैं, ताकि वो जब भी हम हाई आरपीएम पे रैप करें तो वो जो बैंड पाइप अंदर वाली है वो शेक ना हो। तो आगे का प्रोसेस आप कंप्लीट देखिए। तो ये कुछ ऐसा फाइनल लुक है। आप देख सकते हैं जो भी हमने होल्स करे थे हमने सारे क्लोज कर दिए हैं वेल्डिंग के थ्रू। अभी मैं बाइक स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाता हूँ, आप चेक कीजिए। तो होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो भी अपाचे के ओनर्स इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं उनकी प्रॉब्लम फिक्स हो पाए। एंड चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दिए लाइक। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले टेक केयर गाइस।